हेलो गाइस, आप देख रहे हैं टेक्निकल कृष्णा। मैं हूं कृष्णा भट्ट। चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस, आज हम आपके लिए लाए ये जेब्रोनिक्स की तरफ से KM2100। तो आज इसकी हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और इसको कंपेयर करने वाले गेमिंग कीबोर्ड से, वो भी जेब्रोनिक का है, ज़ेप ट्रांसफॉर्मर। लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप चाहे अच्छा लगे तो मंगवा लेना। तो गाइस, हम हमारा कीबोर्ड ला चुके हैं, तो इसको अनबॉक्स करके देखते हैं। आ जाओ। तो गाइस, ये जेब्रोनिक्स का कीबोर्ड ये अमेज़ॉन पे आपको 340 रुपीज़ में मिल जाएगा। मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो अभी हम इसको अनरैप करते हैं। तो गाइस, इसकी इंटरफेस आती है USB की और इसमें टोटल कीज़ है 114 और इसमें 12 मल्टीमीडिया कीज़ है और इसमें रुपी की भी आपको मिल जाएगी और ये इसकी एकदम मॉड्यूलर डिज़ाइन है। गाइस, अब हम ये बॉक्स को ओपन करते हैं। तो ये ओपन हो गया। ये USB केबल, जैसे मैंने आपको कहा था, गोल्ड प्लेटेड तो नहीं मिली है, नॉर्मल वाली है और एक प्लास्टिक के थैली में रैप होके आई है। तो हम बस अब इसको अनरैप करते हैं प्लास्टिक के में से भी। वायर इसमें थोड़ा अटक गया है। ओके, तो ये है हमारा कीबोर्ड। इसके ये बटन इतने वॉइस नहीं दे रहे, तो अब इसको हमारे लैपटॉप से कनेक्ट करके देखते हैं। तो हमने अभी लैपटॉप का जो कीपैड होता है उसको डिसेबल कर दिया है और हमने इसका वायर भी ओपन कर लिया है। तो ये बहुत लंबा है और अब इसको कनेक्ट करते हैं। वायर की क्वालिटी आपको वर्थित है, 340 रुपये में तो इतना ही मिलेगा। तो अब हम नोटपैड खोलते हैं और ये कीबोर्ड को यहाँ से हम अगर टाइप करें तो फिर तो इसमें आपको टोटल 12 जो मैंने कहा था मल्टीमीडिया कीज़ वो यहाँ ऊपर दी गई हैं और बाकी ये पूरा है 114 नॉर्मल कीबोर्ड और यहाँ पे जो मनी कीबोर्ड है वो यहाँ पे है। तो हम और इसके पीछे देखिए इसका होल्डर कैसा है। तो यहाँ पे ये दो जगह रुकता है, एक नॉर्मल और एक एकदम ऊँचा रखना है। तो ऐसा दोनों जगह सिर्फ दो ही दिए हुए है। तो पीछे का तो ठीक है और इसमें होल दिया गया है यहाँ बीच में। अच्छा है, वैसे आवाज़ नहीं करता इतना। तो अब इसको हम गेमिंग वाले जो मैं कहा था ज़ेप ट्रांसफॉर्मर, उससे कंपेयर करते हैं कि ये कैसा है। तो ये है हमारा गेमिंग वाला कीबोर्ड। इसमें आपको भी वो 114 की मिलती है, लेकिन इसमें कोई भी मल्टीमीडिया की एक्स्ट्रा नहीं दी हुई है। सिर्फ शिफ्ट दबा के करो तो ये ऑपरेट हो जाएगी। तो इसमें इसका जो वायर है वो बर्डेड वायर है और ये गोल्ड प्लेटेड है इसकी USB। तो हम इसको लैपटॉप में कनेक्ट करते हैं। तो जैसा आप देख रहे हो इसमें लाइट जल गई। इसमें टोटल 3 टाइप्स ऑफ लाइट है और अगर हम FN और जो बल्ब का बटन है उसको साथ में दबाएंगे तो ये ऑटोमेटिक अपनी लाइट्स हर थोड़े सेकंड्स में चेंज करता रहेगा। तो अब हम आगे देखते हैं इसका टाइप और वो सब कैसा है। जेब्रोनिक्स की तरफ से हमको एक ये कीबोर्ड भी मिलता है और इसके साथ एकदम प्रीमियम क्वालिटी का गेमिंग माउस भी मिलता है। हम इसकी DPI यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। DPI यानी माउस की सेंसिटिविटी और स्पीड भी बोल सकते हैं। तो पहली जो DPI होती है वो है हमारे पास 1000 की, दूसरी DPI होती है 1600 की, तीसरी DPI होती है हमारे पास 2400 की और लास्ट DPI होती है हमारे पास 3200। अगर आप ऑफिस वर्क के लिए या कोई कैजुअल के लिए ले रहे हो तो ये आपके लिए एकदम सही रहेगा, क्योंकि ये लाइट वेट भी और ये वर्थ इट भी है, इतना महंगा भी नहीं। और अगर आपको गेमिंग के लिए चाहिए तो ये आपके लिए एकदम बेस्ट रहेगा, क्योंकि ये इसका कीबोर्ड मतलब बहुत कंफर्टेबल है और ये पूरा एल्यूमिनियम बॉडी है इसकी।
तो ये जल्दी ज़्यादा टूटेगा भी नहीं, क्योंकि गेमिंग में तो हमको बहुत ज़ोर ज़ोर से प्रेस करना पड़ता है। तो ये आपके लिए ज़्यादा सही रहेगा, लेकिन उतना महंगा भी तो है फिर अगर इसके कंपेयर में देखा जाए तो। और इसमें तो माउस भी दे रहे हैं, और इसकी स्पेशल डील आपको मिल जाएगी, हम लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देंगे, उस पर क्लिक करके आप ले लेना। और उसमें माउस भी मिल रहा है सिर्फ 1200 रुपये में, यानी 102 क्या बोल रहा हूँ मैं 1200 रुपीज़ में। और इसका वेट भी इससे ज़्यादा है। तो बस यही था आज का वीडियो, हम आपको मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए